उनका मुंह तोड़ जवाब दे और कुत्ते की तरह धुलाल करके सीधा करने आ गए हम जय मां का साउंड फ्रॉम क्लास और ये गाने को निमित किया है दीनू भाई म्यूजिक प्रोडक्शन प्रोपेगेंडा से लो हमारे साउंड के सामने और इंजॉय कीजिए हमारे प्यारे ऑडियंस लेफ्ट इशारा म्यूजिक प्रोडक्शन एरिया में तुम लोग मुझे अपना